हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं उसे तो आज मैं प्लेट अनबॉक्स करने वाला हूँ। वो चीज़ है ये देखो, नस्टी की हैंड फ्री। मैं नहीं लाया हूँ अभी, 100 रुपये की। चलो खोल कर देखते हैं। पीछे की पैकिंग दिखा दूँ। ये रही पीछे की पैकिंग और ये आगे की। यहाँ से खुलता है, खोल कर दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ से। चलो ये रही, ये देखो, ये देखो, ये रहा। यहाँ से पूरा खींच के आपको दिखा देता हूँ। ये रहा इसका फोन उठाने वाला खच्चक। ये और अब आई है बारी मेन बात की, और ये है ये इजी, कान में फिट हो जाते हैं। ये देखो, ये हो गए। देखो यहाँ से भी कान में फिट हो गए। ये मात्र मतलब ये इंडियन पीस है, और मेरे को इसके साथ 1 ईयर की वारंटी भी मिली है, लेकिन कार्ड नहीं दिया। पता नहीं क्यों पागलों ने। ये मेरी गलती तो थी नहीं फ्रेंड्स, गलती तो उन्हीं की होगी ना। अब मैं क्या करूँ, आप ही बताओ। चलो मैं वापस चले, खराब हो गई। मेरे माँ बाप मेरे को जान से मार डालेंगे। चलो अब बारी है अंडा डालने की। चलो डाला जाए। छन डालने का बेस्ट पे इसको और इसको एक साथ मिला के ठीक डालो। ये फिर यूं फोल्ड कर लो। ये हो गई। और ये एक और बार। इतनी इजी हो गई, इतनी छोटी सी। चलो मैं अंडे डालता हूँ। एक खोला रैप। अरे डलना मुश्किल है, निकाल दो आसान है। चल भाई डल जा। हो गया। ये इंट्रोडक्शन पढ़ लो। उल्टा लग रहा है, सही है नहीं उल्टा है। चलो बाय। Well, so what's guys? Welcome back to my channel. वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, प्रेस द बेल आइकन। टिल देन बाय।